ये देख सकते हैं मैंने जो है इसमें 3 कलर का प्रयोग किया है, रेड, ब्लैक और वाइट का, जिसमें रेड से लिखा है और उसके बाद उसमें ब्लैक और वाइट का शैडो दिया है। देखिए सबसे पहले मैंने जो है येलो और वाइट का मिक्स करके बैकग्राउंड में दिया। उसके बाद जिस भी आकार का लिखना था उस आकार का मैंने सबसे पहले जो है लाइन ड्रॉ कर लिया, ताकि जो है लिखावट उसी एक ही साइज का हो। उसके बाद क्योंकि मोटा ब्रश अभी उपलब्ध नहीं हो पा रहा लॉकडाउन के बाद से, तो जो ब्रश था मेरे पास उसी से मैं ये लिखा। तो उसके बाद मैंने जो है देखिए साइड से पहले जो है आउटलाइन ड्रॉ कर लिया, उसके बाद बीच में कलर भर दिया। तो चलिए वीडियो को जो मैं आपको फास्ट कर करके दिखा देता हूँ किस प्रकार से मैंने ये लिखा। ये मैं लिख रहा था महावीर गैरेज, जहाँ पर आप अपने बाइक्स, स्कूटर, सब चीज़ का जो है सर्विसिंग करा सकते हैं। ये सिमरा में है, जिसका मैं जो है मोबाइल नंबर वगैरह डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए अब आप लोग पूरा वीडियो देखिए, और अगर चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिएगा।